आज पाकिस्तान और साउथ आफ्रिका मध्य एक रोमांचकर मैच रे वर्षा बाधक साजिबा कारणरू साउथ आफ्रिका को हार सामना करने को पड़ी। मैच हारिबा परे साउथ आफ्रिकार खिलाड़ी माने इमोशनल होई कांदी पकाइथिले। घटनाटी यह थिला जे आजिर एही मैच रे प्रथमे बैटिंग करने को ओह्लाइथिया पाकिस्तान टीम सुंदर बैटिंग करी साउथ आफ्रिका आगे 186 रन रो लक्ष्य रखिथिला। 186 रन रो लक्ष्य को पीछा करने को ओह्लाइथिबा साउथ आफ्रिका टीम रो आरंभ सामान्य खराब रहिथिला। आरंभरू साउथ आफ्रिका टीम निजर 4टी विकेट हराई देइथिला, किंतु 9 ओवर पर वर्षा आरंभ हो जाइथिला, जहाँ फल मैच को किसी समय पर स्थगित रखा जाइथिला। वर्षा छाड़िबा परे साउथ आफ्रिका को जितिबा पई 30टी बॉल रे 73 रन रो टार्गेट दिया जाइथिला। मैच को जितिबा पई क्लासेन बहुत चेष्टा करथिले, किंतु शेष समय रे रन बहुत अधिक रही जाइथिला, जहाँ फल साउथ आफ्रिका टीम एही मैच को जितिबारे सक्षम होई नथिला। मैच हारिबा परे साउथ आफ्रिकार समस्त खिलाड़ी शांत पड़ जाइथिले। समस्ते बहुत इमोशनल हो जाइथिबार नजर आसीथिले। आईसीसी इवेंट रे बहुत थर वर्षा जगू साउथ आफ्रिका को हार सामना करने को पड़ी। एबे साउथ आफ्रिका को सेमीफाइनल रे पहुंचवाक हेले नेदरलैंड विपक्ष मैच रे निहाती जितवा को पड़िबो। साउथ आफ्रिका सेमीफाइनल को क्वालिफाई करि परिबो कि नाही आपणक मत कमेंट रे जणांतु।